करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। टिका कर हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। सदा दिन रात चलती है मशीनें कौन सी अंदर, सदा दिन रात चलती है मशीनें कौन सी अंदर, सदा दिन रात चलती है मशीनें कौन सी अंदर। उबलने की रगड़ने की ध्वनि, पिसने पिसाने की, उबलने याद आएगी प्रभु के कारखाने की। शिकार हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की। लहू से मांस मज्जा से बने हड्डियों के ढांचे पर, लहू से मांस मज्जा से बने हड्डियों के ढांचे पर, लहू से मांस मज्जा से बने हड्डियों के ढांचे पर। पलस्तर साफ चमड़े का कला दे को सजाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। शिकार हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की। न गेहूं में न चावल में, न सब्जी में न दालों में, न गेहूं में न चावल में, न सब्जी में न दालों में, न गेहूं में न चावल में, न सब्जी में न दालों में। बदन में खून बनता है विधि देखो बनाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। सिखा कर हाथ कानों पर, करो कोशिश दबाने की। जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है, जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है, जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है। मगर मूत्र को बाहर व्यवस्था है गिराने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। हाथ कानों पर
नसों का जाल फैला है। प्रभु के कारखाने में नसों का जाल फैला है। प्रभु के कारखानों में नसों का जाल फैला है। करोड़ों नाड़ियाँ इसमें नहीं ताकत गिनाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। लिखा है हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। पथिक प्राणों के चलने से यहाँ सब काम चलते हैं। पथिक प्राणों के चलने से यहाँ सभी काम चलते हैं। पथिक प्राणों के चलने से यहाँ सभी काम चलते हैं। प्रभु के हाथ में शक्ति है प्राणों को चलाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की, प्रभु के कारखाने की। धन्यवाद।